Waseem Akram, Waseem, welcome. We cannot stop smiling. Assalamu alaikum, everyone. What a day. What a day. Catch a breath first. Just take a week. I'm so happy. No, rightly so. You deserve it. Everybody deserves it in this country. Yeah. We have. We've had a great day of cricket there. But let's start off with the pehla. Isko Babar aur Rizwan ko thoda sa sochna chahiye team ke liye bhi. और मैं हंसी मुझे इसलिए आ रही है कि आज हमने ना बाकी टीमों को अपने जैसा कर लिया है। हम बुरा खेल रहे हैं, वो हमसे भी बुरा खेल रहे हैं। तो ये मेरा ये छोटा सा क्लिप देखा, आप देख सकते हैं किस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन है और पाकिस्तान के लिए आज बहुत अच्छा दिन रहा है। ऑब्वियसली नीदरलैंड अगर साउथ अफ्रीका को हरा दे और आपके पास बस आपको जीतना है बांग्लादेश से, आप सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएं, तो ये बहुत अच्छा दिन रहा है। हालांकि ये दिन बांग्लादेश के लिए भी अच्छा हो सकता था, बट बांग्लादेश से आप एक्सपेक्टेशन नहीं रख कर सकते। ये शुरुआत में अच्छा खेलते हैं, फिर आखिरी में जाकर इनका कोलैप्स होता है। हालांकि एक डिसीजन गलत था शाकिब उल हसन का, बट मेरे हिसाब से अगर वो सही भी होता तो 20 रन या 30 रन और भी जोड़ देते तो पाकिस्तान उस तरीके से स्टार्ट लेता, वो जीतता मैच ऑब्वियसली, आप देख रहे थे। और साथ ही साथ नीदरलैंड की तो यार क्या तारीफ कर रहे हो, साउथ अफ्रीका तो यार सीरियसली यार शर्म आ रही है कि जो टीम को मैं सोच रहा था कि वो वर्ल्ड कप जीतेगी वो नीदरलैंड से हारकर बाहर हो गई और नेक्स्ट ईयर शायद क्वालिफायर ना खेलना पड़ जाए। पहले पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर डिटेल में बात। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक। चले शुक्र है मनिया दे से, दैट्स मोर इंपॉर्टेंट। सी पहले भी मानने सा जो जिन्होंने आपको मानना है उनसे पूछे, हां जी मनिया के नहीं नहीं मान गए हैं, वो मान गए हैं, मान कह तो रहे हैं कभी कभी। सो वेल डन नेदरलैंड, आई मीन the way they played, I mean they were just outstanding. They read the pitch really well, aur jis tarike se unhone pehle batting ki aur especially bowling pe main kahunga, jab unhone bowling karne aaye to unhone jis tarike se pitch ko read kiya, I thought just that was wonderful. Batting mein ye tha ke jab South Africans, they had no clue, they were just all over the place, they were just lost property totally, I don't know what happened. Maybe it was just the morning game and they couldn't really understand, the pitch was slow for their liking, and Netherlands, they just played freely. Yeah, and when you play freely, fearless, this is what happens. Waseem, let me bring this to you. So South Africa, their bowling department, and you know, we all have been talking about, sare analysts ka ye kehna tha ki ji Ngidi aur Rabada jo hain wo bade zabardast unke liye asset hain, spearhead karte hain unke fast bowling ke attack ko. Aaj dono ka jo surat-e-haal hai wo ye ki ek ne 12.33 ki average se run diye, ek ne 11, they were both very very expensive and didn't pick up any wickets. Yeah, and they all bowled, both of them, the main bowlers, जब आपके दो main fast bowler को आप तीन तीन over कराओगे और उनको ये 12 या 11 से score होगा तो it means there's a problem. And South Africans, I mean, I can understand, you know, credit to Netherlands, the way they played the cricket, the way they batted, especially Colin Ackerman, end में आके उसने 26 गेंदों पे 41 किया, और उसके बाद फिर ये दो 97/2 थे ये और ये इनकी ये विकेट गिरी थी कोई 12वें ओवर में, पर उसके बाद कम बैक किया थोड़ा उन्होंने, बट साउथ अफ्रीकन्स वन देयर, आई मीन बैटिंग में, बॉलिंग में, फील्डिंग में, इट लुक लाइक दे डिडंट वांटेड टू बी देयर। गुड फॉर पाकिस्तान, गुड फॉर नीदरलैंड, एंड आई थिंक टू आफ्टर टुडे जो एसोसिएट कंट्री जीती है अगेंस्ट द टॉप साइड ऑफ द वर्ल्ड, उन्होंने अपना केस पक्का किया है कि दीज कंट्रीज नीड मोर क्रिकेट, यू कांट जस्ट हैव inviting them point. Only on World Cups. True. So they have, we've seen Namibia, we've seen Ireland, we've seen Netherlands. They won game against big teams. Yes. So yeah, now is the time for ICC to have proper cricket tournaments. They kick West Indies out of the tournament in the preliminary round, in the qualifiers. So, yeah. You know, your point makes a lot of sense. Absolutely. Misbah, what was special about the Netherlands batting today? How was their application different from their previous games? आई थिंक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि उनके टॉप के चारों बैट्समैनों ने रन्स किए हैं। एक तो उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बेस ऊपर से सेट किया, फिर उसको जिस तरीके से फिनिश किया, पहले मैच से बात कर रहे हैं शोएब के, टॉम कूपर उनके बड़े इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, उनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़रूरी है। स्टीफन मायबर्ग पहले नहीं खेल रहे थे, इंजरी थी उनकी, पिछली को दो मैचों से वो खेलने आया, आज उन्होंने भी ऊपर से अच्छा स्टार्ट दिया। एंड ऑब्वियसली मैक्स ओडाउट जो है वो रन्स करते हुए आ रहे हैं कंसिस्टेंटली। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट इनिंग मुझे लगता है कि कॉलिन एकरमैन
उनकी कंट्रीब्यूशन 26 बॉलों पे 41 वो मेरे ख्याल में बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। आखिरी दोनों बैट्समैनों ने बड़ी ज़बरदस्त इनकी कंट्रीब्यूशन रही है, तो ओवरऑल मेरे ख्याल में वो जो इस स्लो पिच पे स्पेशली साउथ अफ्रीका अंडर प्रेशर था और साउथ अफ्रीका को उन्होंने थोड़ा सा अटैक किया है और वो उस पॉइंट पे लेके आए जहाँ पे कि चोक वो थोड़ा सा वो चोक कर गए और मुझे लगता है कि जो इनकी बैटिंग से भी पहले मैं बात करना चाहूँगा साउथ अफ्रीका की, इन द लास्ट गेम इवन टीम सिलेक्शन ठीक नहीं थी उनकी, आज के मैच में भी टीम सिलेक्शन ठीक नहीं थी। Elaborate that. What do you mean team selection सही नहीं? जैसे ही साउथ अफ्रीका ने पहला मैच खेला, अकॉर्डिंग टू द कंडीशंस इन सिडनी दे वेंट विद टू स्पिनर्स, राइट, ठीक है, गो के उनके फास्ट बॉलर अच्छे हैं बट उन्होंने एडिशनल फास्ट बॉलर नहीं खिलाया। पर्थ में परफॉर्मेंस की निगेदी ने, उसके बाद उन्होंने एक स्पिनर अपना कम कर दिया पाकिस्तान के अगेंस्ट, हालांकि वो पिच डिफरेंट थी, वहाँ पर उनको दो मेन स्पिनर चाहिए थे। आज उन्होंने जो इतनी देर नंबर वन स्पिनर रहा है स्लो पिच पे शमसी को नहीं खिलाया, और वो भी एसोसिएट टीम के खिलाफ, एसोसिएट टीम के खिलाफ, जिसपे तो आप कंडीशंस को अगर नहीं रीड करेंगे और अपनी टीम का बैलेंस सही नहीं करेंगे, आप दूसरी टीमों को देख लें वो अकॉर्डिंग टू द कंडीशंस अपने रिसोर्सेज को नहीं छेड़ते, चाहे जितना मर्जी को परफॉर्म कर रहा है, आप फास्ट बॉलर यहाँ पे किसी भी स्पिनर के उस पर नहीं खिला सकते। मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ा एक डिफरेंस हुआ आज उनकी पूरी उसमें जो बॉलिंग लाइनअप थी, अगर शमसी होते तो स्टोरी वुड हैव बीन डिफरेंट, टोटली डिफरेंट। यू थिंक शोएब के ये साउथ अफ्रीका से आज सुबह पिच जो है वो मिस रीड हो गई, उन्होंने शायद देखा कि नहीं जरूरत नहीं है एक्स्ट्रा स्पिनर की, व्हाट डू यू थिंक हैपेंड देयर, बिकॉज दैट्स अ गुड पॉइंट दैट मिसबा ब्रिंग्स अप। देखें आपने ये देखना है कि आपके पास जो स्पिनर है, एक तो वो नंबर वन है, ऊपर से वो मिस्ट्री स्पिनर है और वो बैड बॉल्स का रेशो बहुत कम है शमसी का, और वैसे भी आपके पास पेस अटैक अच्छा है, आपको मिडिल में विकेट्स चाहिए, मिडिल में विकेट्स लेने वाला बॉलर वही था शमसी, क्योंकि मोर और लेस आपके सेम है रबाडा और जो नॉर्जे है नोकिया वो सिमिलर बॉलर्स हैं, और उसके बाद जो पार्नेल और नगीडी वो सिमिलर बॉलर हैं, तो आप में ना इतनी वेरिएशन नहीं आई बीच में, बिल्कुल सही। तो मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि जो वो कह रहे हैं कि शमसी जो था इट वुड हैव बीन डिफरेंट कि अगर वो होता, और इतने रन्स भी नहीं होने थे, और वैसे भी जब आपके पहले वाले चार करें, चार में से चारों रन्स कर दें तो वो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता। दो वजह थी फास्ट बॉलर खिलाए, एक तो ये कि वो फंस गए, नगीदी ने परफॉर्मेंस की हुई है, बाकी उनके मेन बॉलर हैं, रबादा भी उनका मेन बॉलर है, उसको नहीं बाहर कर रहे, नोकिया ऑब्वियसली इज़ इन गुड टच और वो जिस तरह की बॉलिंग करता है तो वो फंस गया उस सिलेक्शन में, ऐसे नहीं होता, आपने अपनी टीम की फॉर्मेशन देखनी। और दूसरी जो चीज़ है जिसकी वजह से उन्होंने उसको नहीं खिलाया, साइड बाउंड्रीज, अब ये आपने असेस करना है कंडीशंस को, आप सिर्फ स्टैट्स और उस चीज़ को नहीं देखते, भाई साइड बाउंड्रीज छोटी हैं तो रिस्ट स्पिनर को यहाँ पे जो है ना वो रन हो जाएंगे या पीछे उसका रिकॉर्ड है, आपने कंडीशंस के मुताबिक अपनी वो ऑप्शन देखनी है। फास्ट बॉलर भी तो आपके साइड बाउंड्रीज की वजह से उन्होंने भी तो रन दिए, सो दैट मिस्टेक कॉस्ट साउथ अफ्रीका अ स्पॉट इन द सेमीफाइनल एंड इट्स टाइम फॉर द वे फॉरवर्ड। वकार, अच्छा दिन था आज, वसीम से वैसे ही पूछने लगा हूं मैं कि व्हाट इज द वे फॉरवर्ड फॉर साउथ अफ्रीका, ही वाज रेडी बाय द वे, ही वाज रेडी आई थिंक ऑन हिज टू, आई एम वेरी अलर्ट टुडे, आई सी दैट आई थिंक द वे फॉरवर्ड टू साउथ अफ्रीका आफ्टर टुडेस लॉस इज ऑब्वियसली टू टेक ईके 601 टू दुबई एंड देन टू केप टाउन, बट आई थिंक दे हैव टू बी रियली थिंक सिट डाउन एंड सिट, आई मीन मिसबा रियली। तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है खत्म। आपने देखा किस तरीके से रिएक्शन दिया जा रहा है, ऑब्वियसली पाकिस्तान के एक्सपर्ट हो पाकिस्तानी हो उनके लिए आज खुशी का दिन है, क्योंकि यार पाकिस्तान के लिए ये जो वर्ल्ड कप जा रहा था बहुत बुरा जा रहा था, इंडिया से वो हारे कोई दिक्कत नहीं, इंडिया के हारने के बाद क्या हुआ, वो इंडिया टीम को सपोर्ट करने लगे साउथ अफ्रीका के मैच के खिलाफ, कि वो चाह रहे थे कि साउथ अफ्रीका किसी तरीके से ये मैच हार जाए भारत जीत जाए, लेकिन वो मैच आपको याद है भारत हार गया। उसके बाद हुआ क्या, पाकिस्तान उसके पहले जिम्बाब्वे से हार चुकी थी, जो कि शायद पाकिस्तान का अभी 20-30 साल की करंट हिस्ट्री वर्ल्ड कप का सबसे ख़राब मैच था, हालांकि उसके पहले मेरे हिसाब से 2007 में तो जो आयरलैंड से आ रही थी उसके बाद ये सबसे ख़राब मैच रहा होगा। तो ये जो था जिम्बाब्वे के खिलाफ एक रन की हार, वो इंडिया से भी बड़ी हार थी। फिर पाकिस्तान कितने आसानी से नीदरलैंड को हराया, उसके बाद साउथ अफ्रीका के खिलाफ यार 43 पर 4 पाकिस्तान के विकेट, और
इफ्तिकार अहमद जो पाकिस्तान के बेसिकली अभी मेरे हिसाब से करंट सबसे अच्छे बैट्समैन है वर्ल्ड कप में, उन्होंने क्या इनिंग खेली और उसके साथ शादाब खान नवाज़ ने गजब का सपोर्ट दिया, फिर पाकिस्तान की बॉलिंग ले गई साउथ अफ्रीका को। डगवर्ड लुइस वो वैसे भी मैच हार गए थे स्टार्ट में ही टॉप ऑर्डर जब आउट हुआ था, फिर बांग्लादेश को हराना था उन्होंने हरा दिया। आज पाकिस्तान क्वालिफाई, न्यूजीलैंड से खेलेगी, भारत खेलेगा इंग्लैंड से। एज़ कम्पेयर टू इंग्लैंड न्यूजीलैंड, भारत के लिए मेरे हिसाब से इंग्लैंड अभी आसान टीम है, बट प्लेयर उसके बड़े हैं। इंग्लैंड और पाकिस्तान का अगर मैच होता तो मेरे हिसाब से पाकिस्तान को एक डिसएडवांटेज ये रहता कि पाकिस्तान इंग्लैंड से अभी 7 मैच की सीरीज खेल कर आ रहा है और सीरीज हार कर आ रहा है, तो शायद पाकिस्तान न्यूजीलैंड से खुश रहेगा। न्यूजीलैंड के खिलाफ पाकिस्तान उनके घर में एक 3 टीमों वाली सीरीज खेल कर आ रहा है और जीत कर आ रहा है, तो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एडवांटेज है कि वो न्यूजीलैंड से भिड़ रहे हैं और न्यूजीलैंड के खिलाफ उनका वर्ल्ड कप में रिकॉर्ड भी अच्छा है। तो मेरे हिसाब से तो पाकिस्तान बहुत लकी टीम है और अब यहाँ पे लक ही चाहिए, 2 मैच जीतो वर्ल्ड कप आपका। ऐसे ही कुछ इंडिया के साथ सीन है, 2 मैच जीतो वर्ल्ड कप आपका। इंग्लैंड के साथ ये है कि इंग्लैंड बड़े मैच में चोक करता हुआ आया है, लास्ट ईयर भी सेमीफाइनलिस्ट था, न्यूजीलैंड से हारा था, इस बार इंडिया से हारेगा। पाकिस्तान न्यूजीलैंड से जीतेगा, इंडिया पाकिस्तान का मैच तो देख रहा हूँ फाइनल, और फाइनल जीत रहा है इंडिया। आपको क्या कहना है इस टॉपिक के बारे में प्लीज़ कमेंट में अपनी राय दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए और भगवान से प्रार्थना करिए कि यार रोहित शर्मा चल जाए यार, उनका बैट नहीं चल रहा है सीरियसली। ये आने वाले 2 मैच में अगर वो चल गए तो उनका जो बुरा इस वर्ल्ड कप जा रहा है वो बिल्कुल याद नहीं रखा जाएगा। 2 मैच में से 1 में भी अगर वो फाइनल में शतक मारते हैं सेमीफाइनल में तो वो याद रखा जाएगा, लेकिन दोनों मैच जीतने चाहिए इंडिया को। तो दोस्तों वीडियो खत्म होता है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, मैं मिलता हूँ।